हाँ, तो पबजी मोबाइल लाइट गेम प्ले वीडियो में आपको स्वागत है। तो हम करते हैं शुरू। तो हम उतरे हैं आइसलैंड में, जहाँ पर बहुत ही हराम लूट मिल रही है। तो भैया ये घूम रहे थे यहाँ पे, इनकी बन गई है अब पेटी। वो भैया दूर से चुप के टिपी भी ले रहा है। 100 IQ। ये बोट हर जगह ही पहुंच जाता है। ये रिवाइव दे रहे हो या फिर बोट। बोट यहाँ छुप के बैठा है। हाँ, ये बोट की बन गई पेटी। इतना डैमेज देने के बाद भी बंदा नहीं मरा। कमेंट बॉक्स में बताइए ये ग्लिच था या कुछ और। कमेंट करके जरूर बताना ये बंदा आपको दिखा कि नहीं, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये हमारी फर्स्ट गेम प्ले वीडियो है, तो हमें आपका सपोर्ट की जरूरत है। ये चुप के मार रहे थे, इनकी भी पेटी बन चुकी है। वहां से एक गाड़ी आ रही है बंदों के साथ। वो बंदों के फुट स्टेप भी आ रहे हैं। और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि पबजी मोबाइल लाइट के अंदर सबसे बढ़िया गन कौन सी है। मेरे टीममेट के पास S12 है, तो हम चलते हैं ऊपर। इस बंदे के पास RPG है, इससे पूरा डैमेज किया तो पूरा फुल डैमेज दे देगा। उसके बाद भी ये RPG चलाना नहीं भूला। मेरे टीममेट ने इसकी पेटी बना दी। ये अब मेरा टीममेट मुझे रिवाइव दे रहा है, और जहाँ रिवाइव वहाँ बोट ना ऐसा कभी हो सकता है। फिर से वो बोट आ रहा है, ये आ गया बोट। दोबारा जैसे रिवाइव हुआ बोट आ ही गया है। ये देखिए मैंने दी, इसने बोट ने मेरा को वो बना दिया पेटी वापिस। विनर चिकन डिनर। थैंक यू। अगर आपको वीडियो